क्या आपका बच्चा जब सोता है तो नाक या गले से जोर से आवाज आती है? जब भी दूध पीता है तब गले से आवाज आती है और नेजल कंजेशन की वजह से बच्चा दूध नहीं पी पाता है? अगर ये सब प्रॉब्लम आपके बच्चे में आपको दिखते हैं तो इसमें मैंने डिटेल में वीडियो बनाया है कि क्या कर सकते हैं और कब डॉक्टर के पास जाना जरूरी है। क्या चीज़ें नॉर्मल है, क्या चीज़ें एबनॉर्मल। वीडियो एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।